हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी नई वीडियो में। आज हमारे पास हंटर 350 है। जैसा कि हम बात करेंगे इसके कुछ निगेटिव पॉइंट के बारे में, क्योंकि अगर आप हंटर 350 लेने का प्लान कर रहे हो तो आपको निगेटिव और पॉजिटिव दोनों के बारे में पता होना चाहिए। तो हम निगेटिव पॉइंट के बारे में बात करेंगे, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो आते हैं हम इसके पहले पॉइंट पे। इसका पहला पॉइंट है ग्राउंड क्लियरनेस का, जो कि 150 mm दे रखी हुई है, जो कि बहुत ही कम है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ही कम दे रखी हुई। दूसरा पॉइंट इसका हम आते हैं लाइट पे, जो कि पूरी लाइट जो हैलोजन पे दे रखी, एलईडी का यहाँ नामो निशान नहीं है, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। आइए आपको पीछे दिखाते हैं। पीछे भी हैलोजन दे रखा है, एलईडी का यहाँ कोई नामो निशान नहीं है। मैंने आपको पहले भी बोल रखा है। बाकी आप ओवरऑल आपको बता चुका हूँ कि ये स्पोर्टी लुक में आता है, बहुत ही अच्छा लुक है इसका। बाकी हम तीसरे स्टेप पे आते हैं, जो कि इसकी सीट है। बाकी ये सीट हमारी जो कुशन है इसका वो अच्छा दे रखा है, बट लेकिन ये जो पीछे का जो सीट है ये बहुत दिक्कत करता है। अगर आपके साथ दूसरा बंदा कोई बैठा है, अगर आप लंबे राइड के लिए जा रहे हो, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम दे सकता है। हम आते हैं इसके नेक्स्ट स्टेप पे। ये आपको इंजन से रिलेटेड है। आपको हर हंटर में आई थिंक ये मिलेगा। आपको स्टार्ट करने पर इसमें आवाज़ आपको किट किट करके आती है, जो कि आप सुन सकते हो। तो भाई आपने सुना कि इसकी आवाज़ सुन चुकी होंगे। अब आते हैं हम इसके नेक्स्ट स्टेप पे। इसका हाफ मडगार्ड दे रखा हुआ है, जो कि बहुत ही दिक्कत करता है। आई थिंक ज़्यादा से ज़्यादा आपको बारिश में इतना ज़्यादा दिक्कत करता है कि अगर कोई पीछे बैठा हुआ है तो उसका शर्ट शूज से लेके सब कुछ गंदा हो जाता है। तो ये थोड़ा प्रॉब्लम आपको बारिश के दिन आपको फेस करनी पड़ सकती है। अब आते हैं इसके नेक्स्ट स्टेप पे, जो कि इसका सॉकर जो है आगे और पीछे दोनों ही हार्ड दे रखा हुआ है, जो कि प्रॉब्लम करता है आपको ब्रेकर पे। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्दी मुलाकात करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ताकि आप मेरा नेक्स्ट वीडियो देख पाएँ। मिलते हैं हम नए वीडियो में।